ये बिल्ली बहुत बड़ी कुक है। अपनी पसंद का खाना खुद बनाकर खाती है। सबसे पहले वो आटा गूंथती है, फिर उसी आटे से मजेदार छोले भटूरे बनाती है और बड़े चाव से खा जाती है। लेकिन पेट भरने का नाम ही नहीं लेता, उसे अभी भी भूख लगी रहती है। तो फिर वो फटाफट हक्का नूडल्स बनाती है और उन्हें भी चटकारे लेकर खा जाती है। खाना खा लेने के बाद वो आराम से गाना गाती है, सुर में सुर मिलाकर, और फिर डांस करके एक्सरसाइज करती है ताकि फिर से और खाना बना सके और खा सके।